ये भाप सिर्फ पानी नहीं है, ये चेतावनी है। गरम खाना प्लास्टिक में? किसने सिखाया तुम्हें ये? जब तापमान बढ़ता है, कुछ प्लास्टिक की संरचना ढीली पड़ सकती है और तब सूक्ष्म रसायन भोजन में घुल सकते हैं। हर बार नुकसान नहीं होता, लेकिन हर बार जोखिम शून्य भी नहीं होता। उच्च ताप पर कुछ प्रकार के प्लास्टिक से रसायन निकलने की संभावना होती है, और यही सबसे बड़ा भ्रम है कि कुछ नहीं होगा। पुराने लोग मूर्ख नहीं थे। मिट्टी, धातु, गर्मी सहन करने वाले बर्तन, ये चयन था समझ का। हर सुविधा सुरक्षित नहीं होती और हर आदत सही नहीं होती। अब फैसला तुम्हारा है। आज प्लास्टिक था, कल कुछ और होगा। सच जानना है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यह सफर अभी शुरू हुआ है।